वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। सारे अपने अपने कम्मां ते ने ते जेड़ी कल गोभी तोड़ी सी ओहदे पत्ते भी असी मज्झां नूं पा दिंदे आं ते पापा बरसीन दा टोका कर रहे ने मज्झां नूं पाउण वास्ते। पहलां बहुत ज़्यादा मींह पिया सी, हुण मौसम थोड़ा साफ होया है। मम्मा अंदर झाड़ू ला रहे ने। जिद्दां मैं थोनू दस्सिया ये गोभी के पत्ते जेड़ी गोभी ना आपां ने सब्जी बना ली उन्हां दे पत्ते वड्ड के आपां मज्झां नूं पावांगे। ये मम्मी ने इत्थों साफ करता ते हुण आपां मज्झां दा टोका करांगे। पापा ने टोके वाली मशीन नूं ऑन कर लिया ते हुण बरसीन दा टोका कर रहे हैं। मज्झां नूं पापा ने पहला पानी पिलाता
ਇਹ ਕੱਲ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਈ ਸੀ ਤੇ ਮੰਮੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਈ ਸੀ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਕੱਪੜੇ ਸੁੱਕਣੇ ਪਾਏ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਪਾਤਾ ਸੀਗਾ ਗੈਰਾਜ 'ਚ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਸੁਕਾਉਣਗੇ। ਇਹ ਪਾਪਾ ਮੂਲੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ खेतों ਵਿੱਚੋਂ। ਇਹ ਮੂਲੀਆਂ ਆਪਣੇ ਖੇਤਾਂ ਦੀ ਨੇ। उधर मम्मा कपड़े बाहर सुकने पा रहे ने। अपनियां मज्जां भी हुण धुप च ठीक महसूस कर रही ने क्योंकि एक दिन हो गया सी कल दी बारिश हो रही है ते हुण मसा मसा धुप निकली है। इन्हां नूं भी रिलैक्स फील हो रहा है। हुण पापा तूड़ी विच बरसीन मिक्स कर रहे ने ते हुण मज्जां कोल पाणगे। मौसम खराब च काफ़ी काम वध जाते ने। जब मौसम खराब सीगा उदों मम्मी ने कपड़े बाहरों अंदर पाए ते हुण जब मौसम साफ हो गया है मम्मा उन्हां नूं बाहर सुकने पा रहे ने। हुण जिहड़ा बरसीन दा टोका ते तूड़ी दे विच दाना पाणगे। टोकरी मूलियां वास्ते लेके आए ने। हुण मम्मा मूलियां टोकरी च पा रहे ने। उधर हैगा मम्मा। मम्मा जी इधर भी तोड़ लो, इधर ज्यादा। ये मम्मा धनिया तोड़ रहे ने। हुणे पापा इत्थे गोभी के पत्ते वड्ड के जगह साफ कर रहे ने। इत्थे हुण गर्मियां दी सब्जी लाणगे। ये मम्मा ने धनिया ले लिया। धनिया मम्मा चटनी वास्ते ले रहे ने क्योंकि मैनू चटनी बहुत वधिया लगती है। तो मैं मम्मा नू कहा सी कि अज धनिया दी चटनी बनाओ। हुण मम्मा मूलियां धोणगे। मम्मा नू मरूद मिलिया।
ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰਟਸ ਨੇ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਅਮਰੂਦ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਕਾफ़ी ज़्यादा अमरूद लगे ने पर हले कच्चे ने ते अद्धे पक भी जाते ने ते जेड़े पैरट्स ने वो कच्चियां नूं खा के इत्थे थल्ले गेर दिंदे ने। ये मम्मा कोल बुआ जी दा कॉल आया है। ठीक है, बस ठीक है और बढ़िया सब। बस सब मूलियां जे ले गए उधर तो मौसम मूड थोड़ा साफ हो गया। पहले तो काफ़ी कल तो सारे दिन मीह पे तो मौसम साफ है। और तुझे ठीक है सारे? मम्मा मूलियां धोणगे। हाँ हूँ तो ठीक है, भी ठीक है, बस ठीक है। मूलियां ये धो रही है। हाँ बस कुछ भी बनाना जी, सलाद वाद खाना, सलाद खा लेंगे। बस ठीक ठाक था, नींद नहीं खराब करे तो नहीं बहुत ज़्यादा। हाँ मीह तो कल भी दस, बस हूँ भी थोड़े धुप्प चली जाती है, कभी आ रही है। पहला जोत कॉल कराया था मैं, जोत सवेरे करे तो न्याणे जा। चलो ठीक है जी, अगली वीडियो च फिर मिलांगे। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।